मटन से भी ज़्यादा हमें हिल्सा फिश करी बहुत पसंद होता है। मैंने घूंगे के साथ शादी किया है। हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सब? मैं ठीक हूँ। और आज है संडे, तो आज अभी टाइम हो रहा है 10:30। तो अभी से मैं अपना ब्लॉगिंग स्टार्ट कर रही हूँ। तो आज ब्लॉग करने का दो खास रीज़न है। एक है कि मैं आज एक बहुत अच्छा फ़िश करी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। हिल्सा फ़िश करी, बंगाली में कहते हैं इलिश मachher झोल। तो वो मैं कैसे बनाती हूँ वो आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी। ये रेसिपी मेरा बहुत फेवरेट है। मेरा क्या इनफैक्ट सारे बंगालीज का बहुत फेवरेट होता है। मटन से भी ज़्यादा हमें हिल्सा फ़िश करी बहुत पसंद होता है। और सेकंड रीज़न है कि आज शाम को मैं कहीं जाने वाली हूँ। जहाँ जाने वाली हूँ वो बिल्कुल बहुत अच्छा जगह है और न्यू है, मिदनापुर पे बहुत फेमस है। तो अभी तो हम मॉल्स वगैरह या तो मल्टीप्लेक्स में नहीं जा सकते। तो ऐसे जगह पे जा रहे हैं जो बहुत खूबसूरत है और मैं आपके साथ वो शेयर करूँगी, जगह आपको दिखाऊँगी। और अभी हस्बैंड आज छुट्टी में है। हस्बैंड का संडे को छुट्टी रहता है, बट फिर भी घर से बाहर नहीं निकलने के लिए वो अपना कोई ना कोई एक्सक्यूज़ ढूंढ ही लेते हैं। तो अभी वो है नहीं। जब भी जैसे ही वो घर आएंगे मैं उनका आपके साथ इंट्रोडक्शन करवाऊँगी। तो अभी चलिए देख लेते हैं कि हिल्सा फिश करी मैं कैसे बनाती हूँ। सिंपल रहेगा, बहुत लाइट होता है ये इसका करी, बट एट द सेम टाइम बहुत टेस्टी होता है। अब रही हूँ कि इसे देखने के बाद ज़रूर अपने अपने घरों में ट्राई कीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं कैसे बनता है। तो फिश करी बनाने के लिए यहाँ आप देख सकते हैं कि एक मैंने आलू को बड़े बड़े चंक्स में 4 टुकड़ों में जो है मैंने कट कर लिया है। एक बैंगन भी मैंने 4 टुकड़ों में कट कर लिया और एक टमाटर को बड़े बड़े चंक्स में मैंने कट कर लिया है। और जो फिश है इसमें मैंने थोड़ा सा हल्दी और थोड़ा सा नमक देके 10 मिनट के लिए मैरिनेट करके छोड़ के रखा था। और अब हम इसे फ्राई कर लेंगे। तो एक पैन पे मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है और ऑयल को आपको बहुत ही अच्छे से पहले गरम कर लेना है। याद रखिएगा, अगर थोड़ा सा भी अगर ये हल्का मीडियम फ्लेम पे रहता है या तो ऑयल अच्छे से गरम नहीं होता है तो फिश जो है वो आपके अच्छे मतलब जो है कढ़ाई में चिपक सकते हैं। तो आप इसे अच्छे से पहले गरम कर लीजिएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑयल गर्म हो चुका है और इसे मैं फ्राई करने से पहले इस तरह से कढ़ाई में एक बार ऑयल को घुमा लेती हूँ ताकि फिश कहीं से भी चिपके ना। और अब मैं जो है फिश को फ्राई कर लूंगी। हिल्सा फिश बहुत ही लाइट होता है तो उसको आपको बहुत ज्यादा रेडिश या तो ब्राउनिश करके आपको फ्राई करने की कोई जरूरत नहीं पड़ता है। एकदम लाइट आप लगभग 2-3 सेकंड के लिए इसको आप ढक के अगर फ्राई करेंगे तो ही ये डन हो जाएगा। कभी कभी तो हम बिना फ्राई करके भी ऐसे ही रॉ फिश को करी में डाल के करी बनाते हैं, बट आज क्योंकि मैं बैंगन आलू के साथ करी बनाऊंगी, पतला सा मैं करी बनाऊंगी, तो इसीलिए मैं इसको बहुत ही लाइट करके फ्राई कर ले रही हूँ पहले। तो एक साइड फ्राई हो चुका है, मैंने इसको लगभग 1 सेकंड या 2 सेकंड के लिए छोड़ के रखा था और देख सकते हैं कि एक साइड बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब इसे मैं दूसरे साइड में भी फ्राई कर लूंगी।
तो ये फिश फ्राई हो चुके हैं बहुत अच्छे से, तो अब हमें इसे तेल से निकाल लेना है। यहाँ आप देख सकते हैं कि फिश जो है बहुत ही अच्छे से चारों तरफ से फ्राई हो चुके हैं, और बहुत ज़्यादा भी मैंने फ्राई नहीं किया है। एक थोड़ा सा जैसे ही इसमें एक फ्राई का लेयर आता है उसी टाइम हमें जो है इसे ऑयल से निकाल लेना है। तो सारे फिशेस मेरे डन हो चुके हैं, फ्राई हो चुके हैं, तो मैंने इसे ऑयल से निकाल लिया है। अब इसी ऑयल पे हमें जो मैंने आलू कट करके रखा था उसे मैंने प्रेशर कुकर में 1 सीटी तक बॉईल किया है। 1 सीटी जैसे ही हो जाता है, 1 सीटी से ज़्यादा आपको बॉईल नहीं करना है, 1 सीटी हो जाने के बाद ही आपको इसे कुकर से निकाल के इसी तरह से आपको ऑयल में जो है सैलो फ्राई कर लेना है। और आलू को जो है हमें बहुत ही अच्छे से फ्राई करना है, ताकि इसमें एक जो रेड या तो ब्राउन टाइप में जो एक लेयर आता है फ्राई का, वो अच्छे से रेडिश टाइप में फ्राई हो जाए। तो मैं यहाँ पे आलू को बहुत ही अच्छे से गरम ऑयल पे थोड़ा सा मीडियम से हाई करके, फ्लेम को हाई करके इसको मैं अच्छे से फ्राई कर ले रही हूँ। तो देखिए आलू बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका है, बिल्कुल ब्राउन बन चुका है आलू। तो इसे आलू को मैं अब निकाल ले रही हूँ, और इसी ऑयल पे जो मैंने बैंगन कट करके रखा था उसको भी मैंने थोड़ा सा हल्दी और थोड़ा सा नमक देके इसको मैंने मैरिनेट किया था। अब इसको भी मैं अच्छे से फ्राई कर लूंगी। बैंगन को आपको बिल्कुल धीमी आंच पे ही फ्राई करना है, ताकि अगर आप धीमी आंच पे इसको फ्राई करते हैं तो ही इसका जो बैंगन है बहुत ही अच्छे से अंदर तक पकेगा। तो मेरे बैंगन भी फ्राई हो चुका है। अब मैं इस पे जो है कड़ी बनाने के लिए सबसे पहले थोड़ा सा कलौंजी ऐड करूंगी। आप देख सकते हैं मैंने बहुत ही 1 चुटकी के करीब मैंने इसमें कलौंजी ऐड किया है। तो कलौंजी की मैं बहुत ही लो फ्लेम पे एकदम धीमी आंच पे मैं इसको थोड़ा सा पहले फ्राई करूंगी। यहाँ पे अगर आपके पास हरी मिर्च हो तो आप हरी मिर्च को स्लाइस करके इसी टाइम पे ऐड कर सकते हैं। मेरे पास इस टाइम मेरे घर में अवेलेबल नहीं था, इसलिए मैं ऐड नहीं कर पाई। अगर आपके पास हो तो जरूर ऐड कीजिएगा, इससे जो है हिल्सा फिश करी का जो फ्लेवर है वो बहुत ही अलग सा निकल के आता है। तो इस टाइम पे अब मैं जो मैंने टमाटर चॉप करके रखा था इसको मैं पहले अच्छे से फ्राई कर लूंगी। ताकि टमाटर जो है अच्छे से फ्राई हो जाए, इसलिए मैंने एक लीड से इसको कवर कर दिया है। तो धीमी आंच पे इसको मैंने 2 से 3 सेकंड के लिए छोड़ के रखा था। अब इसके बाद कवर को हटाते ही मैं थोड़ा सा इसमें जो है नमक ऐड करूंगी। नमक ऐड करने से आपका जो टमाटर है वो अच्छे से बहुत जल्दी और बहुत अच्छे से जो है ऑयल के साथ कुक हो जाता है। तो 1 चुटकी की करीब 1 टीस्पून की करीब मैं यहाँ पे नमक ऐड कर रही हूँ। अब नमक के साथ मैं इसको थोड़ा सा फ्राई करूंगी और फिर से मैं इसको एक लीड से कवर करके 2 से 3 मिनट के लिए छोड़ के रखूंगी। फ्लेम आपको इस टाइम बहुत ही लो रखना है। टमाटर मेरे बहुत अच्छे से कुक हो चुके हैं, ये देख सकते हैं आप। अब मैं इसमें जो है बहुत ही थोड़ा बहुत ही कम इसमें जो है ड्राई मसाला ऐड करूंगी। तो ड्राई मसाला के लिए मैंने सबसे पहले 1 टीस्पून के करीब मैंने इसमें हल्दी पाउडर ऐड किया है। 1 टीस्पून के करीब मैंने रेड चिली पाउडर ऐड किया है, और हाफ टीस्पून के करीब जीरा पाउडर। इससे ज्यादा मसाला आपको नहीं ऐड करना है, क्योंकि इसमें बहुत ज्यादा मसाला नहीं पड़ता है। और मसाला ऐड करने के बाद हमेशा मैं थोड़ा सा पानी भी ऐड करती हूँ, ताकि मसाला जो है वो ऑयल के साथ पानी के साथ बहुत ही अच्छे से घुल के और बहुत ही इस टाइम आपको जो मसाला है वो बहुत ही अच्छे से तेल के साथ फ्राई कर लेना है। यहाँ पे आप मीडियम फ्लेम को जो है मीडियम से हाई कर सकते हैं। ये देखिए मेरा जो मसाला है वो बहुत ही अच्छे से रेडी हो चुका है। टमाटर भी अच्छे से गल चुका है, तेल से सेपरेट हो चुका है ड्राई मसाला। तो इस टाइम पे मैंने 2 चम्मच के करीब मास्टर सीड्स को पीस के रखा था। तो इसी मास्टर सीड को मैंने जो पीसा था उसको मैंने थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा 1 कप के करीब वाटर देके उसको मैंने धुल के रखा था। उसी पानी को मैं इस करी में ऐड कर दे रही हूँ।
अब हमें इसको 5 मिनट के लिए बॉईल करना है। तो मैं फिर से इसको एक लीड के साथ कवर कर दूंगी और मीडियम टू लो फ्लेम में इसको फिर से एक बॉईल आने तक पका लूंगी। तो देख सकते हैं यहाँ पे एक बॉईल आ चुका है और कढ़ी देखने में कितना डिलीशियस लग रहा है। अच्छे से बॉईल हो जाने के बाद अब इसे हमें इस पे आलू को ऐड कर लेना है और फिर से आलू ऐड करने के बाद फिर से हमें इसको आलू के साथ 5 मिनट के लिए मैं फिर से इसको कवर करके पका लूंगी, क्योंकि आलू हमें थोड़ा सा बॉईल करना है ताकि कढ़ी की जो फ्लेवर है वो आलू में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो आलू को भी मैंने बॉईल कर लिया है कढ़ी के साथ, बहुत अच्छे से बॉईल हो चुका है और आलू में जो फ्लेवर है वो अच्छे से घुल गया है। अब इसके बाद हमें बैंगन और जो फिश मैंने फ्राई करके रखा था उसको मैं ऐड कर दूंगी। याद रखिएगा यहाँ पे हमें बहुत ज्यादा बैंगन को और फिश को जो है बॉईल नहीं करना है। यहाँ पे मुझे थोड़ा सा पानी कम लग रहा था, इसलिए मैं थोड़ा सा और पानी ऐड किया है मैंने, और थोड़ा सा नमक ऊपर से मैंने फिर से ऐड किया है ताकि, क्योंकि मैंने इसको इस पे दोबारा से पानी दिया था तो इसका फ्लेवर ठीक करने के लिए मैंने थोड़ा सा नमक और ऐड किया है। और अब मैं जो है बैंगन को ऐड कर ले रही हूँ और फिश को भी मैं ऐड कर ले रही हूँ। और इसके बाद हमें ज्यादा बॉईल नहीं करना है, क्योंकि बैंगन और जो फिश है वो दोनों ही बहुत लाइट है, और फिश को भी आप बहुत ज्यादा बॉईल मत कीजिएगा वरना ये टूट सकता है कढ़ी में। और ये जो ऑयल था जो जिसपे मैंने फिश को फ्राई करके निकाल के रखा था वो उस ऑयल को भी मैं ऐड कर ले रही हूँ, क्योंकि इसी में जो है फिश का मेन स्वाद रहता है। तो इसे आप थ्रो मत कीजिएगा, इसे भी आप कढ़ी में ऐड कर दीजिएगा। बस ये हमें इस लीड के साथ इसको कवर करके एकदम मीडियम या तो बहुत लो फ्लेम पे आप 2 से 3 सेकंड के लिए इसको ढक के रखिए। बॉईल ज्यादा मत कीजिएगा, बस इसको ढक के रखना है 2 से 3 सेकंड के लिए। अब मैं इसको ढक के 2 से 3 सेकंड के लिए छोड़ के रखूंगी। ये हो चुका है मेरा, देख सकते हैं कि अच्छे से कढ़ी भी बॉईल हो चुका है, फिश भी अच्छे से बॉईल हो चुका है। बहुत ज्यादा मैंने बॉईल नहीं किया है। आप देख सकते हैं मेरी फिश जो है ये जैसे मैंने फ्राई किया था उसी टाइप में ही है। और अब इसे मैं एक सर्विंग बोल पे ट्रांसफर कर ले रही हूँ। ऊपर से आप थोड़ा सा चॉप धनिया पत्ता भी चॉप करके दे सकते हैं। इससे जो है गार्निशिंग करने के बाद देखने में भी अच्छा लगता है और इसमें फ्लेवर भी बहुत अच्छा सा अलग सा निकल के आता है। तो मैंने ऊपर से थोड़ा सा धनिया पत्ता चॉप करके ऐड कर दिया है और बस करी रेडी है। अब इसे हमें ढक के कुछ देर के लिए रखना है।
तो लंच कर चुके हैं हम, और हस्बैंड अभी भी रेडी नहीं है सामने आने के लिए। कोई बात नहीं, शाम तक वेट करते हैं। शाम को दिखाती हूँ हस्बैंड को। और लंच बहुत यम्मी था, आप ज़रूर ट्राई करना घर पे। और अब शाम को मिलेंगे जहाँ हम जा रहे हैं। वेट। तो दोस्तों, आज की ये वीडियो मैं यहीं पे एंड कर रही हूँ। आई होप कि आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा। और अगर आज का ये वीडियो अच्छा लगा है तो ज़रूर से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी ज़रूर से प्रेस कीजिएगा, और मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा। थैंक यू। किचू बोल बे, किचू तो बोलो। मैंने एक गुंडे के साथ शादी किया है, डोंट पड़ी, बोलेगा एक दिन। बोलो। अरे सब्सक्राइब करते। तुम बेड़ी अच्छे। चलो बाय।